Hello everyone. Good afternoon, all of you present. So today we have Mohit with us. He will discuss about how to crack an interview, your first interview basically. And since he's also working in a general insurance domain, so he'll be talking more about general insurance, how to crack interviews in general insurance domain. And Mohit was a very brilliant student with us. So now he'll be starting the session. I hope all of you all please switch on your cameras if possible. And if you all have any questions, make sure you unmute yourself or raise your hand first, or you can ask it in the chat box. Then when Mohit allows, you can ask your questions. But I want all of you all to please switch on your cameras so that it's a very interactive session which we have. He will ask you all to ask the questions. You all can just raise your hands or ask it in the chat box. All right, please switch on your cameras. Thank you so much. Mohit, you can go ahead. या श्योर थैंक यू फॉर द इंट्रोडक्शन शिवांगी दीदी. और ये ब्रिलियंट वाला तो कुछ ऐसा बात है नहीं, कुछ भी बोल रहे हो ये तो. बट ठीक है, चलो चलो, कोई नहीं, सच है वैसे तो, चलो. ठीक. या सो आई एम बेसिकली अ ग्रेजुएट ऑफ द 2020 बैच एंड आई वॉज इन द बी कॉम मॉर्निंग डिपार्टमेंट ऑफ सेंट जेवियर्स कॉलेज. आई डिड माई स्पेशलाइजेशन इन फिनेंस एंड बेसिकली नाउ आई एम वर्किंग एज एन एक्चुरियल एनालिस्ट इन द पीएनसी डिपार्टमेंट ऑफ फिलीस्ट एज वॉटसन. सो इट्स ऑलमोस्ट अबाउट 1 to 1.5 years दैट आई बीन वर्किंग एज अ स्पेशलिस्ट एक्चुरियल कंसल्टेंट. So I believe like what Shivangi Didi and Praveen sir told me was that you all wanted to get a basic overview with respect to interview tips or something like that, because I understand that most of you might be with respect to the 2022 graduates and you all might have different interviews that might be popping up. So I also thought that it would be beneficial for all of you so that I could just give a quick brief overview and a brief intro on like what are the things that you need to prepare before like so that you're always ready and like whenever an opportunity comes, yeah, something like that. So I'll just give a brief intro of what I do and then I can think I think that I can proceed with other stuff like that is basically what are the things that you can expect in interviews and stuff like that. And apart from that, I would be happy to discuss any questions or something like that you all might have, or any doubts or something like which I might be able to answer. So I basically work specifically in the general insurance department, and I work on like reserving projects as well as pricing projects. So with respect to reserving, I think you all might be aware of what reserving is, and you all also might be aware of what pricing is. So if anyone like has any questions, we can take that like later on. So the basic agenda of my like short discussion would be what are the different things that you all can expect with respect to the interviews that you might be giving. So like I would like to hear from all of you, like what are the like different interviews that you all might think that you might be giving in the near future. Yes, please go ahead. Yeah, so some of the things I think CV is really important when you're giving an interview, that they will ask everything that you mentioned in the CV. Apart from them, that I guess because we are applying for a general insurance domain, they can ask us about some of the things that we actually studied in the CV series, like the reserving part, like chain ladder methods, and all those reserving techniques that we use there. Also, we can also be asked about the guesstimates, I guess. So that can also be there. Yeah, so like this was basically like everything that you mentioned was with respect to the technical interview, right? But now because there are industries which are evolving and don't like companies do not only want that सिर्फ आपने मतलब पढ़ाई कर लिया,
So there are a number of aptitude tests or interviews that might be like you all might need to give before giving the technical interview. And like there might be some interviews that might be coming after the rounds of technical interviews. So the different type of rounds that basically you all can expect is that like there might be जैसे अभी स्टेज ने बोला जनरल सीवी शॉर्टलिस्टिंग, ये कोई कोई कंपनी के लिए आई हैव ऑल्सो सीन व्हेन मतलब मैंने प्लेसमेंट में जब मैं बैठा था 2020 में. अपार्ट फ्रॉम दैट देर आर डिफरेंट एप्टीट्यूड टेस्ट दैट यू ऑल ऑल्सो नीड टू गिव. तो बाय एप्टीट्यूड टेस्ट व्हाट आई मीन इज बेसिकली इसको हम लोग तीन मेन डिपार्टमेंट में मतलब डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं. सो दैट इज मेजरली विद रिस्पेक्ट टू डेटा एनालिसिस एंड स्ट्रक्चर, ऑल्सो कवर्स द लॉजिकल रीजनिंग. बट अपार्ट फ्रॉम दैट यू माइट ऑल्सो हैव समथिंग विद रिलेटेड टू इंग्लिश, सो दैट माइट बी अ शॉर्ट कॉम्प्रीहेंशन और समथिंग लाइक दैट. लाइक हर एक कॉम्प्रीहेंशन का टाइम लिमिट हो सकता है कि 3 मिनट में एक कॉम्प्रीहेंशन पढ़ के उसका एमसीक्यू पढ़ के वो पार्ट करना है. तो एक इंग्लिश सेक्शन हो सकता है बेसिकली एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट जनरल मैथ्स का टाइप का एक मतलब एप्टीट्यूड टेस्ट भी हो सकता है. तो ये तीनों मिला के आपका जनरली एक कंक्लूसिव और मतलब टोटल या इन एंटायरिटी एक एप्टीट्यूड टेस्ट होता है. तो ऐसा एप्टीट्यूड टेस्ट बहुत जगह होता है. लाइक देर आर डिफरेंट कंपनीज दैट वुड डेफिनेटली टेक ऑल ऑफ दीज एप्टीट्यूड टेस्ट. एंड सम सो इट्स नॉट ओनली अबाउट टेक्निकल इंटरव्यूज एंड स्टफ, बट लाइक ऐसा भी बहुत सारा मतलब बेसिकली आपको मिलने का हो सकता है कि ये सब इंटरव्यूज आप पहले दे रहे हो उसके बेसिस में शॉर्टलिस्टिंग होगा आफ्टर मतलब द टेस्ट दैट यू हैव परफॉर्म्ड. और जो शॉर्टलिस्टिंग होगा उसके बाद देन माइट बी अ टेक्निकल इंटरव्यू है या समथिंग लाइक दैट. तो ये एक पार्ट हुआ. सेकेंडली वॉट आई ऑब्जर्व वॉज दैट कुछ कुछ आपका अब ऑनलाइन ऑटोमेटेड एचआर क्वेश्चंस रहने लग गया है. सो बाय दैट व्हाट आई मीन इज दैट एचआर क्वेश्चन तो रहेगा बट नॉट इन द प्रेजेंस ऑफ एचआर. सो दैट माइट बी एन ऑटोमेटेड टेस्ट. लाइक देयर माइट बी 5 or 6 क्वेश्चंस जो ऐसा टाइप का रहेगा और यू माइट बी गिवन अ टाइम लिमिट और टाइम फ्रेम और वो 2-3 मिनट हर एक क्वेश्चन के लिए रहेगा. तो उसके बेसिस में भी शॉर्टलिस्टिंग होता है. सो नाउ दिस इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज मतलब आप सिर्फ काम नहीं कर रहे हो राइट नाउ योर दे ऑल्सो वॉन्ट टू असेस वेदर यू आर लाइक अ टीम लीडर अ टीम वर्कर एंड ऑल ऑफ दैट स्टफ, वेदर यू आर सूटेबल टू द टीम, वेदर यू आर सूटेबल टू द एनवायरमेंट. सो ऐसा आपका ऑटोमेटेड टेस्ट भी आई हैव सीन दैट कंपनीज यूजली टेक. सो दैट इज बेसिकली अ मिक्स लाइक मोस्टली विद रिस्पेक्ट टू some basic HR questions that you might like get. Apart from that ये अभी जो स्टेशन ने बोला था, so उसके बाद आपका technical interview rounds भी हो सकता है. उसके बाद भी आपका कुछ rounds हो सकता है कि या specialist HR interview अलग से ले लिया गया या फिर basically कोई director का interview हुआ. तो इतने सारे interviews होने के बाद मतलब मेजरली सिलेक्शन आई थिंक होता है जॉब्स का. तो दिस इज व्हाट आई हैव सीन. सो ये जो स्ट्रक्चर मैं बता रहा हूँ अभी, तो उसमें मतलब आई कैन डिस्कस अ फ्यू बेसिक क्वेश्चंस दैट मतलब लाइक आर वेरी जनरल इन द सेंस कि आप कभी भी अगर इंटरव्यू देना चाहते हो तो ये सब करने का रिक्वायरमेंट आप लोग को रहना चाहिए. सो पहला बात व्हाट आई वुड सजेस्ट इज दैट द नंबर ऑफ पेपर्स, लाइक आई बिलीव दैट सब 2022 ग्रेड्स है एंड एवरी वन इज परसुइंग एक्चुअरियल साइंस. सो द नंबर ऑफ पेपर्स दैट यू हैव क्लियर उसके बेसिस में ही आपका टेक्निकल इंटरव्यू राउंड होता है. तो फॉर एग्जाम्पल आई कैन सी श्रेष्ठ ओवर योर. सो इफ श्रेष्ठ हैज क्लियर CM1 एंड CM2 एंड इज नॉट क्लियर CS1 एंड CS2, तो फिर CS1 और CS2 का क्वेश्चन उससे नहीं पूछा जाएगा. ही विल ओनली बी आस्क्ड CM1 एंड CM2 का क्वेश्चन. बट नाउ वॉट एक्चुअली हैपेंस इज दैट आपको 3 दिन पहले या 4 दिन पहले पता चलता है कि आपका 3 दिन बाद इंटरव्यू है. तो अब यूजुअली व्हाट आई हैव सीन एंड व्हाट आई हैव आल्सो बीन अ विक्टिम ऑफ इज दैट आई यूजुअली लाइक टू बी वेरी फ्रैंक डिड नॉट प्रिपेयर फ्रॉम दी अर्लियर विद रिस्पेक्ट टू इंटरव्यूज, व्हिच आई थिंक इज इम्पोर्टेंट बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट यू विल ओनली बी गेटिंग लाइक 3 or 4 days. सो
before the actual technical interview. So what I would suggest is that the number of papers that you have cleared, you have a solid grasp and a solid understanding of what the paper demonstrates, right? And what the paper is all about. Yeah, so is there any specific paper in all the papers that we have prepared for, that we have to prepare in, for the interview? Like I've cleared the CT series wala part, but in that, should we prepare for a specific paper then, or and should I leave like CB1 and 2 preparation, and should I only prepare for CS2 paper for the interview? देखो जनरली ऐसा होता है कि CB1 CB2 बहुत कम पूछते हैं बट मतलब आई ऑल्सो डू नॉट हैव एक्सपीरियंस इतना आई एम ऑल्सो मतलब रिसेंटली पास्ड आउट बट वॉट आई वुड सजेस्ट इज दैट मतलब अगर आपके पास टाइम कम है तो पहले आप CMCS पे फोकस करना एंड उसके बाद आप CB पे फोकस कर सकते हो क्योंकि CB के क्वेश्चन आई थिंक जनरल भी होते हैं तो इवन इफ यू आर नॉट फुली प्रिपेयर्ड फॉर दैट सो यू कैन गिव अ जेनरिक आंसर विद रिस्पेक्ट टू द क्वेश्चन दैट माइट हैव बीन आस्क्ड बट फॉर एग्जाम्पल अगर कोई CM1 या CM2 का क्वेश्चन आ गया या मतलब कुछ भी आ गया तो दैट मतलब रिक्वायर्स सम बिट ऑफ अंडरस्टैंडिंग विच यू हैड लाइक लर्न्ड रिसेंटली सो बाय दैट व्हाट आई मीन इज CB1 CB2 तो आपका क्लास 11 क्लास 12 ये सब के कॉन्सेप्ट है तो ये आपका कब से चला जा रहा है तो इवन दो मतलब आप इसको रिसेंटली नहीं पढ़े होंगे बट मतलब यू माइट हैव अ गुड ग्रास्प ऑफ ऑल ऑफ दीज मतलब जो भी CB1 CB2 में था तो what I would suggest is that मतलब you take every paper seriously of like the number of papers that you have cleared but definitely मतलब CB1 CB2 मतलब नीचे रहना चाहिए CM1 CM2 ऐसे के ऊपर CM1 CM2 ऐसे ऊपर रहना चाहिए so like I can give you like some probable questions or something like that so might start off with respect to some HR questions. So basically what I had seen is that jo HR questions rahenge wo to general rehte hai generic rehte hai zyada kuch nahi rehta so something like tell me about something yourself ya aapke CV mein jo hai wo batao ya something which is not in your CV wo batao ya what is according to you teamwork ya what is according to you what defines you, a leader for you who is your role model and stuff like that or ya कुछ ऐसा कि what I've also seen is they are like evolving to some situation type questions as well. So by that what I mean is that give me an example or a demonstration of where you performed as a team and what did you learn from it something मतलब ऐसा कुछ so it's very subjective but like there might be a list of questions that you want to prepare beforehand. And by preparation, what I mean is that koi bhi aapko koi question pooch raha hai, so they would expect that you might like at least speak for a minute or two, and you might speak for like about 4-5 lines at least. So kabhi kabhi in nervousness or something like that, aapka matlab aap nahi bata paate ya aisa kuch nahi ho paata. So it is good like a good habit to develop ki ye sab questions aap pehle se hi prepare kar sakte ho. So that ki matlab agar ye questions aaya then well and good and matlab aise to generic questions it's just a matter of communication so moving forward I think that I would also like to give some stress and importance to like different softwares that we have learned so now basically kyunki ab aap log ka CM aur CS series mein R programming excel and everything ye sab sab bhi hai to मतलब जनरली एक्सेल क्वेश्चंस भी हो सकते हैं एंड इट आल्सो डिपेंड्स कि आपने सीवी में कैसे उसको स्ट्रक्चर किया है तो फॉर एग्जांपल आई सी योग्यता एंड आई सी अनुषा एज वेल सो इफ दे हैव टोल्ड दैट दे हैव अ गुड अंडरस्टैंडिंग एंड नॉलेज ऑफ आर और समथिंग लाइक दैट बट जब क्वेश्चंस उन लोग से पूछा गया तो उन लोग ने मतलब बेसिक क्वेश्चंस नहीं आंसर कर पाए बिकॉज मतलब या इतना अच्छा नॉलेज नहीं था या फिर अच्छे से अभी तक मतलब रीकैप नहीं किया था अचानक से इंटरव्यू आ गया था तो उसमें व्हाट आई वुड सजेस्ट इज कि जो आपका सीवी में है वो आप अच्छे से और मतलब जो ट्रू लाइक बी ट्रू टू योरसेल्फ सो फॉर एग्जांपल
अगर आपको एक्सेल 3 या 4 out of 10 आता है तो आप उसको इंटरमीडिएट या बिगनर ही लिखो, उसको आप एडवांस मत लिखो। सो ये सब चीज में भी आई थिंक मतलब बहुत सारा इम्पैक्ट पड़ेगा, बिकॉज दैट वुड बी डायरेक्टली रिलेटेड टू द क्वेश्चंस दैट द इंटरव्यू इंटरव्यूअर्स माइट आस्क। सो आई वुड सजेस्ट कि मतलब ये जितना भी आपका प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस भी आ रहे हैं, वीबीए है, एक्सेल है, इट इज गुड हैबिट दैट लाइक इफ यू आर डेवलपिंग ऑल ऑफ दिस एंड यू आर कीपिंग अ ट्रैक ऑफ ऑल ऑफ दिस। सो विथ रिस्पेक्ट टू दैट ओनली आई कैन गिव यू सम प्रोबेबल क्वेश्चन और जस्ट रैंडम क्वेश्चन लाइक बिकॉज आई थिंक सब ने एक्सेल तो किया ही है एंड सब ने CM, CM2 तो CM1 तो दे ही दिया होगा। तो बेसिकली एक्सेल का क्वेश्चन ऐसा कुछ हो सकता है कि डिफाइन अ वी लुकअप फॉर मी एंड व्हाट डू यू थिंक इज द डिसएडवांटेज ऑफ वी लुकअप। सो इफ एनीवन वुड लाइक टू ट्राई दैट। समवन अपार्ट फ्रॉम सिस्ट यस योग्यता हेलो यस वी लुकअप हेल्प अस टू लुकअप टू द वैल्यू फॉर अ पर्टिकुलर इफ यू वॉन्ट टू लुक फॉर अ वैल्यू फॉर अ पर्टिकुलर थिंग और पर्टिकुलर सपोज वी आर लुकिंग फॉर प्रोडक्ट वैल्यू फॉर अ प्रोडक्ट बेस्ड ऑन द कंपनी सो वी कैन लुक इट वी कैन यूज वी लुकअप टू यूज फाइंड आउट द वैल्यू फ्रॉम अ बिग डेटा ओके And the disadvantage is that we can only look up the table array. It should be from the left to right. So it is a pattern is fixed. So if there is a column of the product name towards the right and we other values are on the left, so we will not be able to find that out. या सो हाउ वुड यू रेक्टिफाई दैट अगर यही स्ट्रक्चर आपने ये बोला है एंड यू वांट टू यूज अ डिफरेंट फॉर्मूला, सो व्हाट वुड यू डू? We can go for index match function. ओके सो दीज माइट बी सम ऑफ द प्रोबेबल क्वेश्चंस दैट यू माइट गेट विद रिस्पेक्ट टू सम ऑफ द एक्सेल और जो भी आपने लैंग्वेजेस ये सब अपने सीवी में डाले हैं। बट मेक श्योर वॉट मतलब आई वुड सजेस्ट इज कि जो CV में डला हुआ है सो मतलब वो ढंग से होना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप कुछ और बोल रहे हो और CV में कुछ और दिख रहा है। दैट वुड ऑल्सो क्रिएट आई थिंक अ बैड इम्प्रेशन इंटरव्यूअर के हिसाब से। सो आई थिंक वी हैव डिस्कस्ड सम ऑफ द प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस, वी हैव डिस्कस्ड सम ऑफ द HR क्वेश्चंस। सो देर माइट बी सम पजल्स और देर माइट बी सम गेस्ट एस्टिमेट क्वेश्चन एज वेल दैट इज जनरली आस्क्ड इन इंटरव्यूज। सो बेसिकली बाई अ गेस्ट एस्टिमेट क्वेश्चन इज वॉट लाइक आई एम ट्राइंग टू इम्प्लाई इज दैट कि कोई एक ऐसा उसका कोई एक फिक्स्ड आंसर नहीं होता, बट इट इज एक्चुअली डिपेंडेंट अपॉन योर वर्किंग एंड लाइक वो जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा तो वो आपका थॉट प्रोसेस एंड आपका रैशनैलिटी बेसिकली डिटरमाइन करता है। सो फॉर एग्जांपल ऐसा कुछ क्वेश्चन हो सकता है जैसे आई सी अंचल ओवर हियर, अंचल वेयर डू यू स्टे इफ यू डोंट माइंड? शी इज ऑन म्यूट। विदी आर यू देयर? ओके एनीवन हु माइट वांट टू से वेयर दे लिव? हेलो या हेलो हाय मोहित, आई एम करेंटली स्टेइंग एट दिल्ली. कूल। सो ऋतिक ऐसा कोई क्वेश्चन हो सकता है कि बेसिकली CP में कोई एक आउटलेट है, आउटलेट है मैग्डी का, तो
नंबर ऑफ बर्गर्स आपको डिटरमाइन करने हैं कि मैकडी वो सीपी में कितना नंबर ऑफ बर्गर्स एक दिन में बेचेगा. सो दैट एक्चुअली इज बेसिकली अ कॉम्बिनेशन ऑफ योर रैशनैलिटी एज वेल एज योर थॉट प्रोसेस. सो देर आर अ नंबर ऑफ अजम्पशंस दैट यू नीड टू मेक. सो फॉर एग्जाम्पल इफ आई वुड आई कुड गिव अ क्विक ओवरव्यू ऑफ दिस इज कि लेट्स अज्यूम कि उसमें 100 टेबल है, लाइक 100 चेयर्स है या ऐसा कुछ, और दो चेयर एक टेबल परफॉर्म करता है तो देर आर 50 टेबल्स. तो ऐसे ऐसे करके यू विल हैव टू मेक सर्टेन नंबर ऑफ अजम्पशंस. एंड उसके बाद व्हाट आई वुड आल्सो सजेस्ट इज कि जो आपके इंटरव्यूअर्स रहेंगे इसमें, सो यू बेसिकली आर नॉट ट्राइंग टू कन्वे समथिंग या यू नॉट ट्राइंग टू इन द सेंस, मतलब आप सिर्फ आंसर नहीं दे रहे हो. सो इट इज मोर ऑफ अ कॉन्वर्जेशन जो आपका इंटरव्यूअर के साथ रहेगा. तो जो भी नंबर ऑफ अजम्पशंस आप लोग डिटरमाइन कर रहे हैं या जो भी हो रहा है, तो उसमें व्हाट आई वुड सजेस्ट इज कि यू ऑल्सो टेक एन ओवरव्यू फ्रॉम द इंटरव्यूअर एज वेल कि उसको क्या लगता है कि 100 टेबल है या 100 सीट्स है, उसको क्या लग रहा है 50 टेबल है. तो यू कैन ऑल्टरनेट द अजम्पशंस अकॉर्डिंग टू द इंटरव्यूअर्स नीड्स एंड देन कम अप विद एन आंसर. आई थिंक ऋतिक हैज रेज्ड हिज हैंड. यस ऋतिक. यस, फॉर द सेम क्वेश्चन मेरा मतलब एक डाउट है. जैसे ये बेसिकली मैं ना जो अपनी ग्रेजुएशन परस्यू कर रहा हूँ वो ओपन ओपन से कर रहा हूँ, कॉरेस्पॉन्डेंस से कर रहा हूँ. सो सो आई वॉज थिंकिंग कि डू सम काइंड ऑफ प्रोजेक्ट्स फॉर माई सीवी. तो इस टाइप का जैसे अभी ये सेम क्वेश्चन था कि मैकडी में कितने बर्गर्स एक बार एक दिन में सेल ऑफ होंगे, कितने नंबर्स ऑफ बर्गर्स आएंगे. तो मतलब इस तरह के प्रोजेक्ट्स हम कर सकते हैं अपने सीवी के लिए. मतलब ये प्रोजेक्ट नहीं हुआ, मतलब आप इसको फिर डिटरमाइन कैसे करोंगे, ये मतलब आपका मतलब इसे डिपेंड करता. अजम्पशन से थोड़ा डेटा, रियल डेटा और स्पेकुलेटिव हाँ, डेटा. तो उसके बेसिस में या यू कैन मेंशन दिस एज अ पॉइंटर कि यू हैव वर्कड ऑन दिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट एंड दीज वर द फाइंडिंग्स ऑफ दिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट. सो आई थिंक दैट वुड बी एन ऐड ऑन. सो उसमें कोई इश्यू नहीं होगा. ओके सो अपार्ट फ्रॉम दैट आई थिंक आई हैव कवर्ड मोस्ट ऑफ द एस्पेक्ट्स एक्सेप्ट द टेक्निकल इंटरव्यू पार्ट. सो विद रिस्पेक्ट टू द टेक्निकल इंटरव्यू पार्ट व्हाट आई वुड सजेस्ट इज कि पहले जितना आपका पेपर्स है वो आपको पहले देखने चाहिए कि मतलब कितने पेपर्स क्लियर हो गए हैं एंड उसका बेसिकली ग्रास्प रहना चाहिए. अपार्ट फ्रॉम दैट मतलब व्हाट आई थिंक इज इम्पोर्टेंट ओवर हियर इज कि मतलब आप वेट नहीं करो कि जब इंटरव्यू आएगा, बिकॉज उसके बाद आपके पास टाइम नहीं रहेगा. तो स्टार्ट प्रिपेयरिंग, मतलब जब भी आई थिंक मतलब आप लोग ने प्रिपेयर करना ऑलरेडी चालू कर दिया होगा, बट अगर किसी ने नहीं किया तो आई थिंक इट्स अ गुड टाइम टू स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर ऑल दी पेपर्स दैट यू हैव क्लियर्ड एंड जस्ट रीड थ्रू द डिफरेंट मटेरियल्स ऑफ द पेपर्स दैट यू हैव क्लियर्ड. सो फॉर एग्जाम्पल आई कुड लाइक देर माइट बी अ नंबर ऑफ क्वेश्चन इन टेक्निकल इंटरव्यूज एंड जनरली आई थिंक टेक्निकल इंटरव्यूज वुड लास्ट फॉर एन आवर और सो. सो इतने नंबर ऑफ क्वेश्चन तो रहेंगे व्हाट आई थिंक मतलब जनरली होता है. तो उसमें मतलब ऐसा भी हो सकता है कि आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर नहीं पता हो, बिकॉज दैट इज ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल दैट यू वुड नो ईच एंड एवरी क्वेश्चन का आंसर बेसिकली. सो मतलब ऐसा भी नहीं करना चाहिए कि यू आर बीटिंग अराउंड द बुश और समथिंग लाइक दैट. तो इफ यू डोंट नो व्हाट आई वुड सजेस्ट इज कि यू माइट टेल द इंटरव्यूअर कि ये मुझे नहीं पता, बट द फर्स्ट थिंग दैट आई वुड डू आफ्टर द इंटरव्यू इज दैट दिस माइट बी अ गुड लर्निंग फॉर मी. सो आई वुड लुक अप जो भी ये क्वेश्चन था सो दैट आई हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द इंडस्ट्री या जो भी, ऐसा करके कुछ बोल सकते हो. सो जनरली आई थिंक बेसिक क्वेश्चंस जो रिवॉल्व होंगे वो आपके पेपर्स क्लियर जो हुए उसमें होंगे एंड सम बेसिक क्वेश्चंस जो मैं मतलब बोल सकता हूँ कि लाइक जो जनरल है, लाइक फॉर एग्जांपल व्हाट आर रिजर्व्स सो एंड व्हाई आर रिजर्व्स क्रिएटेड या ऐसा कुछ. सो इफ एनीवन वुड लाइक टू ट्राई एंड आंसर दिस.
I see Yash's hand raised. Yeah, Yash. Reserve are the part of the profit which are kept aside to meet the future losses. Not exactly. Anyone else who might want to give this a try? Yeah, Shrestha. So are you asking for reserves specifically for a general insurance or in general? In general only, because I think आपने मतलब आप लोग सब 2022 grads के हो ना, so आप लोग का जो इंटरव्यू होगा वो तो जनरल होगा एंड इट वुड डिपेंड अपॉन द नंबर ऑफ पेपर्स दैट यू हैव क्लियर, नॉट स्पेसिफिकली विद रिस्पेक्ट टू द जनरल इंश्योरेंस. So yeah, so reserves are basically made understanding the liabilities of the company concerned. Like for a life insurance company, it is a long long duration claim, so reserves are created for long duration in which they invest in long term assets compared to, let's say, a general insurance company. General insurance company may also be long tail, but it's still the amount of time, it's still 2 to 3 years. So that is how the reserve for that would be created in the short term. And if it's a short tail, then according to that. So it basically is used to establish for the liabilities of the company. Okay. So money to meet the liabilities. Okay. So इसमें what I would suggest is कि आप लोग बहुत पहला मतलब जो भी ये सब जो टेक्निकल क्वेश्चन है ना, सो उसका बहुत केयरफुली यू हैव टू आंसर, बिकॉज जो अभी मतलब आपका दिमाग में आ रहा है आई अंडरस्टैंड वो आप बोल दे रहोगे, बट फॉर एग्जाम्पल जैसे अभी श्रेष्ठ ने बोला कि लॉन्ग टेल लाइबिलिटी शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी ही टोल्ड, एंड देन लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी में ऑल्सो वॉट ही मैंशन वॉज कि 2 साल या 3 साल, बट ऐसा भी लाइन्स है जो 12 साल 15 साल 20 साल जनरल इंश्योरेंस में ही चल रहे. सो मतलब दैट वुड क्रिएट लाइक डिफरेंसेस इन योर आंसर. सो मतलब आई वुड एक्सपेक्ट कि मतलब जो भी आप लोग ये बोल रहे हो, सो मतलब क्रिएट अ कंसिस्टेंसी एंड मतलब दैट्स वाई आई थिंक इट इज मोर इम्पोर्टेंट कि यू ऑल रीड द मटीरियल थरली एंड हैव अ गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द कॉन्सेप्ट्स दैट लाइक ऑफ द पेपर्स दैट यू हैव क्लियर. सो लाइक पहले like reserves choro, like why are reserves needed for an insurance company? So you might be aware na ki reserving is a major important part with respect to any insurance company. So why are reserves needed for an insurance company? Anyone who wants to try this? Yeah, Ritik. I will consider a case for a life insurance company. In a life insurance company, reserves are needed because in a situation where reserves is been not made, then if the future expected claims will be more, so how will the company will pay? So company will be in very much of debt. So company will become insolvent. So that is why reserving is very important to cover the expected future losses for like I'm considering in life insurance company. So so like there are many policies and usually the premium is not much of not high. So initially the company should keep reserve, and it is an important part that the company should keep the reserve, because if initially the premiums will not be able to cover the claims initially if a person dies, so the premium he has given or the premium accumulated will not be enough to cover the future claim, that claim particular claim. But like in the long term if we move, then the premiums might be able to cover the expected claim, but initially the reserves are very important. या मतलब इसमें व्हाट यू कैन डू इज बेसिकली अगर आप कोई भी और कंपनी लो, फॉर एग्जांपल इफ यू
टेक अ क्लोथ मैन्युफैक्चरिंग कंपनी या कुछ भी ले लो, तो उसमें क्या होगा कि आपको पता है कि आपका लाइबिलिटी क्या है, बट इंश्योरेंस कंपनीज में क्या हो रहा है कि दे डू नॉट नो लाइक व्हाट आर वी डूइंग विद रिस्पेक्ट टू एक्चुअरियल साइंस, कि वी आर एस्टिमेटिंग कि क्या क्लेम्स होंगे, ये नहीं कि क्या क्लेम्स आ गए हैं या क्या क्लेम्स पता है. सो दिस इज वेयर लाइक द इम्पोर्टेंस लाइज कि जो फ्यूचर है उसको आपको प्रिडिक्ट करना है एंड यू आर डूइंग अ रिस्क क्वान्टिफिकेशन ऑफ द क्लेम्स दैट माइट हैपन इन द फ्यूचर. सो इफ यू टेक लाइक एनी एग्जाम्पल ऑफ एनी अदर कंपनी या कोई भी कंपनी, जैसे मैंने बोला मैन्युफैक्चरिंग कंपनी या कुछ भी ले लो, तो लोगों को पता है कि उन लोग लाइबिलिटीज क्या होंगे, बट यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, वी आर बेसिकली एस्टिमेटिंग कि हम लोग का क्या लाइबिलिटीज होना चाहिए. सो दिस इज वेयर रिजर्व्स कम्स इनटू पिक्चर. सो इफ यू लाइक आई थिंक दिस वाज इन CT5 एंड नाउ इट हैज मर्ज लाइक इनटू CM1. सो रिजर्विंग का अच्छा खासा मतलब मटेरियल में कॉन्सेप्ट्स है. सो इफ यू गो थ्रू ऑल ऑफ देम यू विल आल्सो हैव अ डिटेल्ड अंडरस्टैंडिंग कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है. मतलब व्हाट आई वुड सजेस्ट इज कि व्हाट आई आल्सो डिड इनिशियली वाज कि आई वाज मोर फोकस्ड ऑन सम और लाइक आई वाज मोर फोकस्ड ऑन सम ओरिएंटेड थिंग्स एंड ऑल ऑफ दैट. बट व्हाट आई थिंक इज मोर इम्पोर्टेंट इज दैट यू रीड द मटेरियल केयरफुली एंड यू हैव अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाट द मटेरियल इज ट्राइंग टू रिप्रेजेंट, सो दैट मतलब इट इज बेनिफिशियल फॉर यू अभी भी एंड इन द फ्यूचर एज वेल. सो मतलब दीज माइट बी सम ऑफ द बेसिक क्वेश्चंस दैट माइट पॉप अप. और ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि मतलब जनरल, और मैं अगर कोई क्वेश्चन लू लाइक अ सिंपल क्वेश्चन लाइक व्हाट इज नेट प्रेजेंट वैल्यू, व्हाट इज इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न, ऐसा कुछ भी हो सकता है. तो एनीवन हु वांट्स टू ट्राई दिस. I'm waiting. Yeah, sure. So my question is basically what is net present value with respect to a project? Yeah, Shrestha, go ahead. Yeah, so basically, when we are looking to invest or when we are looking at any of the projects, we usually pull back the cash flows of the project to the current date. After we pull back, we usually see if our future outgoes is less than the future inflows. So the difference between the discounted value of the future inflows is and the future outgoes is the net present value of a project. Yeah. So like these might be some of the questions that you might be asked. So what I would suggest again is ki jo materials hai that becomes important over here. So basically I think I have addressed what I needed to. So I am leaving the forum open for any questions that you might have for me. Yeah, Ashish. Yeah, so I wanted to ask, like, what are the sort of work that you do in your day-to-day with the company? So basically, like it is definitely project oriented. Like there might be some days which I'm working on some project, there might be some other days which I'm working on some other projects. So one project might be with respect to reserving, one project might be with respect to pricing, or some other project might be with respect to our own development. So usually what we start off is by data structuring, data collection, data amendments, data cleaning, and all of that stuff. Because as actuaries,
वॉट वी हैव इज बेसिकली डेटा. सो अगर डेटा नहीं है तो आई डोंट थिंक मतलब बहुत कुछ हम लोग कर पाएंगे. सो आफ्टर डूइंग ऑल ऑफ दीज मतलब बेसिकली उसके बाद अकॉर्डिंग टू डिफरेंट प्रोजेक्ट्स एंड डिफरेंट नीड्स वन डे आई माइट बी डूइंग सम रिजर्विंग प्रोजेक्ट और आई माइट बी सेटिंग अप सम अजम्पशंस फॉर डिफरेंट रिजर्विंग स्ट्रक्चर्स दैट आई थिंक माइट बी एप्लीकेबल विथ रिस्पेक्ट टू द प्रोजेक्ट दैट आई एम वर्किंग ऑन या So these बेसिकली projects are for insurance companies, right? You're doing it for other insurance companies. Yeah, so because I'm working as an actuarial consultant, like because we are a consultancy services, like Velista's Watson is a consultancy services platform. So we work for different other insurance companies. So as said, कभी प्राइसिंग पे हो सकता है, कभी रिजर्विंग पे हो सकता है. सो इट्स वेरी वेरिड वर्क. आई एम श्योर कि ऐसा नहीं होगा कि मतलब बेसिकली आप लोग बोल रहे हो कि आप लोग एक काम एक दिन मतलब एक ही काम कर रहे हो, क्योंकि मैंने अभी तक ऐसा कुछ नहीं देखा है. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट व्हाट आई थिंक इज ग्रेजुअली आप सिर्फ वर्क भी नहीं करते, बट अगेन मतलब यू वंस यू ड्वेल इनटू अ पर्टिकुलर कंपनी एंड वंस यू हैव सम अमाउंट ऑफ एक्सपीरियंस, यू माइट आल्सो वांट टू टेक अप सम मोर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन द नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स और द नंबर ऑफ डिलीवरेबल्स दैट यू आर वर्किंग ऑन. सो नॉट ओनली विद रिस्पेक्ट टू डूइंग योर काइंड ऑफ वर्क और स्टफ लाइक दैट, बट ऑल्सो मैनेजिंग सम पीपल बिलो यू एंड गाइडिंग देम कि कैसे क्या करना है, रिव्यूइंग स्टफ एंड या आई थिंक दैट्स इट. सो एवरी मतलब कुछ ना कुछ चलता ही रहता है एंड एवरी डे इज अ डिफरेंट डे. I had one last question. So one of the arguments what I've seen people say that in the fresher stage go for an insurance company because you understand the details of every actuarial cycle and then go into a consultancy because then you would actually understand all the projects. And going to a consultancy in the fresher stage may not be that good because you may not understand that much. You may not understand the entire cycle. What is your views on that? And do you agree with that? And what is your view on that? देखो मतलब आई हैव नॉट पर्सनली वर्क फॉर अ स्पेसिफिक इंश्योरेंस कंपनी, राइट. सो मतलब इसका मैं ज्यादा कुछ नहीं बोल पाऊंगा, बट ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब अगर आप कंसल्टेंसी के लिए वर्क कर रहे हो विद मतलब अगेंस्ट विज़ाविज़ अ स्पेसिफिक इंश्योरेंस कंपनी या ऐसा कुछ, तो आई डोंट थिंक मतलब ऐसा कुछ ज्यादा डिफरेंस होगा. सो बेसिकली व्हाट आई वुड टेल कि मतलब क्या होगा कि अगर आप कोई एक इंश्योरेंस कंपनीज मतलब कोई एक कंपनी के लिए वर्क करो, तो पहला बात मतलब यू विल बी ओनली वर्किंग फॉर दैट पर्टिकुलर कंपनी, राइट. बट फॉर एग्जांपल इफ यू आर वर्किंग इन अ कंसल्टेंसी लेट्स से, सो यू आर वर्किंग फॉर डिफरेंट लाइक अ लॉट ऑफ वेरिड कंपनीज. उसके बाद व्हाट आई वुड लाइक टू पॉइंट ओवर योर इज कि जनरली क्या होता है कि अगर आप इंश्योरेंस कंपनीज में मतलब अगर आप इंश्योरेंस कंपनी में आपका जॉब है, तो उसमें आपका बहुत सारा रेगुलेटरी डेडलाइंस ये सब होता है. सो दैट इज बेसिकली द साइकिल दैट यू आर पॉइंटिंग आउट. सो उसमें क्या होता है कि मतलब देर माइट बी सम मंथली डेडलाइंस, देर माइट बी एन ईयरली डेडलाइन. सो फॉर एग्जाम्पल ईयरली डेडलाइन का ऐसा कुछ होता है कि मार्च एंड में जो आप रिजर्व सेट कर रहे हो विद रिस्पेक्ट टू द कंपनी दैट यू आर वर्किंग फॉर, तो वो डायरेक्टली IRDA को जाता है. तो वैसा डेडलाइंस एंड स्टफ मतलब बहुत अलग है. सो कंसल्टेंसी के लिए क्या है कि डेडलाइंस आपका बेसिकली डिफरेंट इंश्योरेंस कंपनीज के साथ हम लोग मतलब डेडलाइन कन्फ्रंट कर रहे हैं कि ये आपको इतना मतलब इतना देना है, ये कब देना है, ये कब देना है. बट उन लोग का डेडलाइन और उन लोग का साइकिल्स वैसा होता है कि बेसिकली उन लोग का रेगुलेटरी सबमिशन के ऊपर डिपेंड करता है. तो जनरली आई थिंक आई एम नॉट वेरी श्योर लाइफ इंश्योरेंस के लिए मंथली होता है एंड आई एम नॉट वेरी श्योर फॉर जनरल इंश्योरेंस भी, बट या मतलब वैसा तो रहेगा ही कि आपका साइकिल्स रहेगा. एंड साइकिल्स के बाद भी मतलब अगर कंसल्टेंसी भी आप देखोगे, तो क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि कोई कोई एरिया या कोई कोई मंथ्स में यू वुड बी वर्किंग अलॉट मोर बिकॉज ऑफ द डेडलाइंस एंड स्टफ, एंड कोई कोई मंथ्स में इतना मतलब ज्यादा ऐसा कुछ नहीं होता, बट मतलब यू आर वर्किंग बट मतलब इतना ज्यादा वर्क प्रेशर या वर्कलोड नहीं होता. अपार्ट फ्रॉम दैट
the third part I think of your question was कि नॉलेज रिलेटेड पार्ट या ऐसा कुछ कि कंसल्टेंसी में अगर आप बोल रहे हो कि नॉलेज कम मिलेगा या ऐसा कुछ, और बट अगर आपको एक इंश्योरेंस कंपनी में जाओगे तो उसमें आपको नॉलेज ज्यादा मिलेगा. मतलब आई एक्चुअली एम नॉट वर्क फॉर इंश्योरेंस कंपनी, सो दैट मतलब अगर कोई इंश्योरेंस कंपनी और कंसल्टेंसी दोनों के लिए वर्क करता सो दैट पर्सन माइट बी द बेस्ट वन टू आंसर दिस क्वेश्चन. बट वॉट आई कैन से विद रिस्पेक्ट टू द वर्क दैट आई हैव डन कि मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब यू आर नॉट लर्निंग, बिकॉज वॉट आई थिंक कि जो कंपनीज मतलब कंसल्टेंसी हो या कुछ भी हो, एवरी डे आपका कुछ लर्निंग मतलब होगा ही. ऐसा कभी नहीं होगा कि मतलब आप कुछ नहीं कर रहे या ऐसा कुछ, बिकॉज कंपनीज भी आपको अब रुपया दे रहे तो मतलब दे वुड ऑल्सो एक्सपेक्ट यूर वर्किंग एंड मतलब लाइन रहेंगे आपके प्रोजेक्ट्स एंड ऑल ऑफ दैट. सो ऐसा स्पेसिफिकली आई कैन नॉट कॉमेंट कि मतलब इफ अ कंसल्टेंसी इज अ बेटर चॉइस और इफ एन इंश्योरेंस कंपनी इज अ बेटर चॉइस, बट वॉट आई वुड सजेस्ट इज कि अगर आपको अभी कोई भी कंपनी में मिल रहा है तो यू टेक दैट अपॉर्चुनिटी, बिकॉज मतलब अगर आपको स्विच भी करना है, लाइक इफ यू आर नॉट सेटिस्फाइड वर्किंग फॉर एन इंश्योरेंस कंपनी या इफ यू आर नॉट सेटिस्फाइड वर्किंग फॉर अ कंसल्टेंसी कंपनी, सो वंस यू आर इन टू द इंडस्ट्री देन इट माइट बी वेरी इजी फॉर यू टू स्विच जॉब्स एंड स्टफ लाइक दैट. बट टू गेट इन टू द इंडस्ट्री इज अ बिट डिफिकल्ट इज वॉट आई हैव सीन, बट ग्रेजुअली आई थिंक इट्स इम्प्रूविंग बिकॉज आई हैव बीन सीइंग अ लॉट ऑफ पोस्ट एंड स्टफ वेर दे आर एक्चुअली हायरिंग फ्रेशर्स एंड इंटर्न एंड स्टफ लाइक दैट. सो वॉट आई वुड सजेस्ट इज दैट यू कैन प्रॉबली होल्ड दैट थॉट ऑफ फॉर अ लिटिल वाइल एंड बेसिकली कॉन्सेंट्रेट ऑन लाइक इफ एनी कंपनी जो भी कंपनी का इंटरव्यू आपको देना है सो माइट नॉट थिंक कि ये बेटर है या वो बेटर है. जस्ट ग्रैब द अपॉर्चुनिटीज दैट यू आर लाइक अभी जो आपके होंगे प्लेसमेंट सीजन में एंड देन मतलब यू कैन टेक अ कॉल कि अच्छा आपका यहाँ एक कंसल्टेंसी में भी हो गया और एक इंश्योरेंस कंपनी में भी हो गया. नाउ मतलब कोई सीनियर से आप बात कर सकते हो लिंक्डइन में हु इज वर्किंग ऑन दैट पर्टिकुलर कंपनी, उसका क्या एक्सपीरियंस रहा है, और फिर कोई कंसल्टेंसी कंपनी का आदमी से आप बात कर सकते हो कि उसका क्या एक्सपीरियंस रहा है. अकॉर्डिंगली यू कैन जज एंड डिसाइड. एंड ऑल्सो अपार्ट फ्रॉम दैट व्हाट आई थिंक इज कि बेसिकली मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब आई डोंट थिंक कि ऐसा है कि अगर आप मतलब आप कोई एक कंपनी में काम कर रहे हो कंसल्टेंसी या इंश्योरेंस कंपनी का जो आपने अभी बोला, बट इट ऑल्सो डिपेंड्स कि आप कौन सा कंपनी में प्लेस्ड हो, राइट. सो फॉर एग्जाम्पल कोई एक कंपनी हो वो आपको सिर्फ बाहर का क्लाइंट देता है, आई एम टॉकिंग अबाउट अ कंसल्टेंसी फर्म, सो यू माइट नॉट बी वेल वर्स्ड और आपका एक्सपोजर नहीं होगा विथ रिस्पेक्ट टू द इंडियन इंडस्ट्री. बट कोई एक कंसल्टेंसी है जो आपका इंडियन इंडस्ट्री प्लस फॉरेन के क्लाइंट्स है, सो उसमें आपका एक्सपोजर रहेगा विथ रिस्पेक्ट टू दी लाइक द बैकग्राउंड ऑफ द इंडियन इंडस्ट्री एज वेल एज द इंडस्ट्री ऑफ द फ्यूचर लाइक फॉरेन मार्केट्स एंड स्टफ लाइक दैट. सो इट ऑल्सो डिपेंड्स अपॉन विच कंपनी यू आर गेटिंग प्लेस्ड इन टू. सो देन माइट बी सम कंसल्टेंसीज विच आर ऑफ शोरिंग या ऐसा कुछ कि दे आर ओनली वर्किंग ऑन आउटसोर्सिंग प्रोजेक्ट्स, बट देर माइट बी सम कंसल्टेंसीज विच आर वर्किंग ऑन इंडियन प्रोजेक्ट्स एज वेल. सो इट एक्चुअली डिपेंड्स अपॉन मतलब देर लॉट ऑफ फैक्टर्स एंड थिंग्स एंड स्टफ्स, बट वॉट आई वुड सजेस्ट इज अभी यू कैन बेसिकली ये सब अभी नहीं सोचना, अभी नॉर्मली प्रिपेयर करते रहना. Thank you so much for answering in detail. Thank you so much. या नो प्रॉब्लम. एनीवन एल्स, आई एम जस्ट चेकिंग द कमेंट बॉक्स. ओके और किसी को कोई क्वेश्चंस है? हाँ
ठीक है, सो आई थिंक वी कैन कॉल दिस सेशन कंप्लीट, एंड आई होप यू हैड अ प्रोडक्टिव सेशन एंड यू आर बेटर एंड वेल वर्स्ड ऑफ द थिंग्स दैट यू नीड टू डू फॉर द अपकमिंग सेशंस, लाइक फॉर द अपकमिंग इंटरव्यूज एंड स्टफ एंड फॉर द अपकमिंग प्लेसमेंट सीजंस. ओके, so thanks everyone. Thank you Didi, if you are still here. Okay, thanks, bye.